हेलो गाइस, आज हम दिखाएंगे अपने सारे एरोप्लेन और मैं आपको कुछ सिखाऊंगा कि ये कैसे बनाना है। लेकिन भाई कुछ गड़बड़ भी हो सकती है, ये तो पता नहीं कैसे बनाए। कुछ एक से एक दिखाता हूँ। एक तो भाई ये है हमारा पहला एरोप्लेन, देख लीजिए। ये दूसरा कटिंग है भाई, दूसरा कटिंग है एकदम फुल कटिंग। और ये तीसरा, ये चौथा। अब भाई ये देखो, ये जो तुम्हें एरोप्लेन दिख रहा है ना, इसमें बहुत मेहनत लगी थी भाई। अब भाई अभी मेरी बहन है, देखो भाई, अब मेरे पीछे जो अरु है वो रही। अब इससे मैं मंगा रहा एक पेपर। ओए पेपर दे, पेपर ला के दे। ये कर दिखा रही है भैया, एक सेकंड पेपर ला के दे। अरु ले आई है पेपर पर भाई, इससे पहले हम बनाए तो इससे पहले तो वीडियो खत्म हो जाएगी। तो तब के लिए टाटा बाय बाय।